अगर खिजर हयात इतना देरा लाया चा तो तुसा चंगे जुआन ही को पिछते हटा दिखाए। खुदा दा खौफ कर, गरीबें दी दुआ झल, कब्र चांदनी कर, सिर्फ नमाज हज रोजे ज़कात नाल अल्लाह राज़ी नहीं थी ना। 101 बंदा टोर गए हैं। पीर सादिक को 2 दफा टोर गए हैं, मलिक जवेद हंजरा को गिन गए हैं। ये सीधा तोड़ बन अगर बने हा तो अधो अध खर्च बच बने हा। ई में उबे तो लगा वा ढोल वाली पुल तक 9000 ला पाड़ा से जावेंदे जब दिखानी ते पौधो पे दिया ये उबे ते वाए वेंदे इयो पानी वेंदे। जी दोस्तों, सब तो पहले ये देखो ये बन बधा पाए, ये वाला इधर बधी ना पाए। एक सारा एहतजाज है, उनदे विच सारे दोस्त शामिल थी। सो एहतजाज है सिर्फ सोशल मीडिया का एहतजाज है, वो शामिल थी। सो ई फ्लड को रोकण किते बड़ी मेहनत लगती है। जिमें ये बन बधा पाए इवें ये बन बधी ना पाए, जिथा बधी ना पाए जेड़े लोग रुकेंदे पैन, जेड़े इत्थां बन बधण नहीं देंदे उन्हें दा तो दसने हैं कौन हैं। ये जिथा बन बधी ना पाए वो भी तो दसने हैं इत्थां कौन हैं। ये बड़ी मेहनत लगती है, मेहनत तो बाद फ्लड रुकदे। सिर्फ और सिर्फ असां फ्लड रोक सकते हैं, असां दरिया नहीं रोक सकते। फ्लड रोकण किते कितना मेहनत है पी, ये बन बधा पाए कैं बधे इत्थां कैंदी मेहनत है, कौन बधा पाए कित्थां बधी ना पाए, ये सारा कुछ तुहानू दसेंदे हैं। दोस्तों गाल है सारा एहतजाज जरा है पिया, वो चाचा गुलाम रसूल भी खड़े थे, मौज से भी खड़न था। वो क्या है वो तुहानू नाल मौज से भी दसे तो चाचा गुलाम रसूल भी दसे सी। अपना कहीं ते दसाउण दी जरूरत कहीं, सारियां गालियां सारे दे सामने हैं। गुलजार साहब चाचा गुलाम रसूल खड़े थिया। कबर दी जमीन अगर कहीं दे हिस्से च आ वंजे तां 6.5 फुट होंदी है, चौड़ी 2-2.5 फुट होंदी है। अगर कहीं दी किस्मत थी पवे तां मलिक साहब तुहाडी जमीन भी इजा कुछ है ते मेरी जमीन भी इजा कुछ है। अगर तेरी किस्मत यो जमीन थी पवे ते मेरी किस्मत यो जमीन थी पवे। थल देखो कुरलें दा रकबा है, बेट देखो कुरलें दा रकबा है। अरमान ही गाल दा लगे कि चाचे मलिक करीम बक मैं उदाद देना यकीन कराए उहाँ के थाओ मान छिको अपने रकबे जिता जिता उन्हें रकबा वेंदा पे इवें सारा टोटल जेरे बल्ले बलांगे वेंदे पैंदे ने सारे बल्ले बलांगे खा करी टोटल जमीन ते बारो ऊ अपना कणाई दिते जेड़ा उंदे कने थी है ऊ तेल पानी दिते। मैं सलाम पेश करे ना, बड़ी मेहरबानी हुंदी, अल्लाह को सलामत रखे। ते ए बिया जा रकबा है ओ है इडो कुरलें दा मंजूर कुरल फजल कुरल जब ए सारे दा सांझा रकबा है। ए वड्डे डू जे मोश्तर का सारे दा ते वड्डे डू जे ते इन्हें दे विच कुछ रकबा पे थिया मेतने दा बशीर मेतला या विच कोई बे मेतले भी हैं उन्हें दा भी हादी अल्लाह वसाया उन्हें दा भी ए पे थिया। ए बन दरअसल वंजना था जिवें इवें आया पे इवें सीधा वंजना हा, ए इवें सीधा वंजना हा भी कुछ इन्हें दे विचों चवे कुछ हाजी मलिक करीम बात रकबे दे चवे। ए सीधा तोड़ बन अगर वंजे हा तो अधो अध खर्च बच वंजे हा। खर्च कौन करना पे इलाके वाले करने पे, कहीं 500 दीते कहीं 1000 दीते, बाकी सारा खर्च अपना चाचा अपना गुलाम रसूल थी गया या इन्हें तो लोग ना ले जेरे दोस्त हैं वो थी गए। इन्हें डीजल गोलने, इन्हें खर्च गोलने, इन्हें गड्डी वाले तो फोन करने, इन्हें राबते करन था। दुनिया ते भाई कोई काम का नहीं लोगों को, ये सारे काम कार छोड़ कर इन्हें दे भी भाई काम हैं, ये नहीं जो काहे नहीं सारे काम छोड़ के गली वाले राबता करके डीजल गोल के तेरी मिन्नत कर मेरी मिन्नत कर हाथ बांध मियाँ ए पानिया वाले इलाके को बचाओ। ए सैलाब को बचा सकते हैं, दरिया को तो नहीं बचा सकते ये लोग। अच्छा मैं ये आखना चाहना जी मैं पहले गाल कर चुका, अगर अल्लाह तक मतलब नसीब करे चा मैं दुआ मंगदा कि अल्लाह तेरी नसीब करे। तेरी भी 6.5 फुट ज़मीन है, मेरी भी 6.5 फुट ज़मीन है भैया। मैं ये आखना चाहना कि ई फूतिया कने ला जितने तक तेरी ज़मीन वेंदी है मेरे ना एक मरला कहानी 10 कितने पैसे गिनते जितो बन वेंदे मैं पैसे देंदा तक मोल दे चा ज़मीन। खुदा दा खौफ कर, गरीबें दी दुआ झल, कब्र चांदनी कर, सिर्फ नमाज हज रोजे ज़कात नाल अल्लाह राज़ी नहीं थी ना। मखलूक खुदा ते तरस करन नाल भी अल्लाह राज़ी थी दे। खुदा दा खौफ करो ना उत्ते मां दिवे ना तले मां दिवे। ए जिदे देखो कुरलें दी ज़मीन है, थल कुरलें दी ज़मीन है, 1.5 कुरलें दी ज़मीन है। इतना जितना सा खड़े ते 40 एकड़ कुरलें दी ज़मीन है। उ 40 एकड़ दे विचों खुदा दा खौफ करो कितनी ज़मीन आ वंजिया कुम्हां लगा वंजिया यार, 2 कुम्हां नहीं वेंदे इजो कुछ लगा वंजिया। अरमान दी गाल है। बहरहाल बड़ी कोशिश की चाचे गुलाम रसूल होनी ते इवें गाल है जा मैं गलत है खड़ा में बिल्कुल असा कोई बंदा इलाके दा काई नहीं छोड़ा, हर बंदा उन्हें कोलो 101 बंदा टोर गए हैं।
पीर सादिक को 2 दफ़ा टोर गए हैं, मलिक जवेद हंजरा को गिन गए हैं, वो अपना जानी ललवानी गए, अब्बासू कुरैशी गए। अम्मा चलो असा तो इवें यानी कि हमसा अले एज हमसाया समझ के असा भी गए उन्होंने कोलो बंदा बंदा गए जी जी उन्हें उन्हें के इत्थों रह गए सारे छंडे सटे ने उन्हें को है कि मेहरबानी करो रियायत तरसा करो साको रियायत चा समझो जी जी बिल्कुल ही में रियायत तरसा करो जेरे लोग ढाए गए तो मजबूरी है जेरे लोग बच गए जिन्हें कि अल्लाह दी मखलूक है माल दा चारा है बंजे दा आमन वंजाने गुजर है हर शय है बेहतरी है तुसा मेहरबानी करो उन्हें के इत्थों रह गए ना उन असा मेतले आए नहीं थी साको आ गए उनके बाद नज़र को सा सजे वो आए उआ के हुण गड्डी लाओ असा दे के गड्डी लाइए तो ये इतनी बन पवा दो कर दिया सरियां दे पजा दो इतनी बन वो आए उन्हें पणा ही चाह के दे ना ये अगे इडो ए मतलब ये बराबर है रात आधी खड़े ये पणा ये पणाया करे ना ये वाला हां हां ये नहीं था पणा चाह के भला इतना बात हाय उन्हें इयो को एहसास ही नहीं किया जो भाई आखिर कुछ ना कुछ तो सारा खर्च दिया खड़ा मालिक ने पूछ के बदे से नजर उन्हें भिरा है हाजी अल्लाह वसाए और वो आए ऊ बधाए इथा वला बशीर को गहन उन्हें पढ़ा इधरों की दे ये इथान लाए ने माफ करियो मत अल्लाह मरना का बाकी अपनी मदद आप जड़ा ना ये गरीब लोग ने पैसे हैं अवाम दे पैसे हैं जितने जोगे हैं जी जी हर बंदा का नहीं तो बुला लाड़ कोई 15,000 पर कोई 5,000 पर 1000 तक भी यानी कि जरा लोग इमदाद की दी है जी जी उनदे विच 6 लाख कुछ यानी कि सारे कोलो इकट्ठा ते असां खर्च कीते उनदे बाद वला जड़ा ना हुण भी असां अपनी मदद आप अल्लाह ताला जड़ा ना सवाब बना दे सी बात भी करेंदे पे हैं वो मुसब्बिबुल असबाब है सही मतलब ना उन्हें कुरैशें दी मन्नी है ना मलकें दी मन्नी है ना सादात दी बंदा गिन गए हैं पीर साहब को 2 दफा टोर गए हैं ते पीछे ज्यादातर लंबे असां कहने से पे जो कुछ हुण असां रही सूरत दे बंदे हैं असां इमाम लेकिन बशे बदे हैं बे चलो एक सदका जारी है राह लिल्लाह यानी कि काम थी वने बाकी कहीं नाल मत्था फसाद दंगा ये वो अच्छी गाल का बस वो अच्छी गाल का नहीं जे फायदा है तो सब आवाम दा है जी जी हुण एक नहीं में देखो सही पीर विदा हुसैन शाह लम्मी पोल तक गुलवल दी तक इलाके तक एताब हो जे जे पूरा रोज इको बेड मारे घोड़े मार का भाजी वाले ए आंदनी त देख वेंदन वो आदन सारे किते मौत है में उबे तो लगा वा ढोल वाली पोल तक 9000 ला पाड़ा से जावेंदे जब दिखानी ते पवा दो पै दिया जी जी ए उबे ते वाए वेंदे इयो पानी वेंदे अच्छा हां हुण इथा देखो ई पानी दी लेवल देखो इने रकबे दी लेवल देखो कितना पानी पिला खड़े जी जी ये पानी मतलब जेड़ा हुण ये पानी ये पल्ला खड़े हुण ई दा लेवल ते ई जमीन दा लेवल बराबर खड़े दी मतलब ए वाला पानी इथा निकल गया होया ए फसलें को ए जेड़े आधे खड़े ना ओ जिन्हें नहीं दिता ए हुण कुर लेंदे सारा टोटल ए जितनी फसल खड़ी है ये हुण काहे ना होया ए सिर्फ ई बन दी वजह कने बच्ची खड़ी है ए जरा बाने बद्धी खड़न ए जिवें आंदा पे सीधा बान इडो छोटा बदा पे ए वैसे हक ता इवें बनदा कि इवें बदा मदरसे को बचा गिनवा ते ई को इथा मन छोड़ो तो चाहे ए जरा वल्ले खावा दी ते पैसे लावन दी ये क्या जरूरत है ये को सीधा बना ये गुजारिश है सही ए रकबा है गुलाम रसूल मोहानियल दे पुत्रें दा अच्छा आदम हुसैन थी गया सरवर थी गया बिलाल थी गया अच्छा ठीक ये उन्हें मार के था उन्हें को मिन्ना जमानत की थी से 3 दिन मारा उन्हें को वेंद रह गए हैं उन्हें बस मैं आज ते काल 3 दिन मार में जवाब देते बे असा नहीं दे भाई असा इथों नहीं दे सकते पीछे असा हाजी करीम भाई दी मिन्नत की थी मलिक अफजल कादरुल दी मिन्नत की थी से अल्लाह उन्हें भला करे उन्हें सा कोई तो वंजानी दे असा ही को यानी पोती को क्रॉस की थे अच्छा उन्हें को मदरसे दा याद रह गए बे मदरसा सेफ्टी चाहे सी था वंजण दो ये वो है आप सईद भी उन्हें को आके उन्हें मलके भी आके इन्हें कोई नहीं मनी पीछे असा जरा ना अपने तौर पे जाना ये उन्हीं में देख के ई वाला बीमारी का वो ऊ वाला जी मतलब इथाओ कने सारा बल्ला इथो मार के वाला ऊ बिया खड़े आके 13 वालन वो सीधा इथा ही हो गया ता अदवाद खर्ची बच गया ये इन्हें बलोच ने कहना ये बलोच ने कोई कहीं दे जरा ना करूरे आपत रल देन ते दुआ सलाम देनी है बस उन्हें कहना दिता यानी कि दो पीछे असे जब होता है बल्ले बलांगे थैंक यू अच्छा हां मतलब अपना काका गुलाम रसूल हर कहीं अल्लाह भला करे ते बरल ये सारे इलाके दा फायदा इलाके जेडी हिम्मत कीती पवे चंगा कीती पवे अल्लाह करे पानी ना आवे ढा ना आवे कुछ ना थीवे यानी कि पीछे ताफस ते है कुछ ना कुछ सारे को पता है वो मैं आदत यमी कौसर है क्या छोटे बाल को पता है गुनाह है ते नेकी जेड़ा कोई मुकाला मले ने जानबूझ के ठीक है इन्हें सारे को पता है कि अगो कितना इलाका बच्चा पे कितना सारा फायदा है बड़े बान कने औरते अगर ये बान ना होंदा जेड़ा तुसा बद्दे या जेड़ी मेहनत कीती है
ये होर तक इन्हें सारे रकबे जो वे गजा करे चल क्या जाते नहीं ये विराट बची पे पिछो ये मिराने के दरिया सीधा दिना पे ना जल्लू बचे ना इन टाइम कशे कोई का ना होवे ये दरिया भी अल्लाह मान देवे अगू ते अल्लाह मान देवे ये दरिया ही ताई होवे ये ना कुरले दे रकबे होवे ना ते ना ये कहीं दे इथे रकबे होवे ना जिने सांझे बन्ने दे अरमान दी गाल है सांझे बन्ने दे उते नीने दी हांडी ता भी अद्धा रकबा चलो हाजी करीम बच जाते अद्धा रकबा कुरले दा उन्हें हां सारी जमीन गाल वे सी इथा दरिया खड़ वे सी ता सिपर देने पे दरिया खड़ वे सी ता खुदा दा खौफ करो हाजी करीम भाई दे पीछे से ढूंढी पिटिंदी रह गई हाजी करीम भाई नहीं देना हाजी करीम भाई नहीं देना हाजी करीम भाई नहीं देना मां भी जो सुना जी जी वो पैरडी मार के ने वो क्या अच्छा मियां सांझे बने ते जरा ना बदो तुम असा ही दरख्त मार के ने वो दरख्त मार के ने सांझे बने ते जरा ना वो सांझे बने ते मुना रख देगा जी दोस्तों ये सारा सोशल मीडिया का एहतजाज तो वला वला असा ये चीज़ां लिखी हैं सारा सोशल मीडिया ते ज़्यादा आवाज़ होनी है सैलाब फ्लड ये बन बदना अपना तहफ़ुज़ करना ई जाते तो वला दसना पियाँ ई जाते बन हा ये बन इन्हें दरख्तें दे भी पचा दो ई पासों आंदा हा लेकिन क्या किया गया ई रकबे वाले बंदे को वला दोबारा साध आया गया ते ओ जी इडो मिट्टी कट्ठी थी पी जिन खर्च थी पी सारी हटा के वला कुछ उतनी सीधी की गई है कुछ वला इड्डे सटी ने अपने आप को बचावन किते अगू दी आवाम जी है वो पई जो करे उन्हें पता नहीं केड़े गुनाह हैं अगली आवाम दे जेड़े ई रकबे दे मालिक हैं पाए ये जड़ा रकबा है पिया तकरीबन 40 एकड़ रकबा जड़ा ई जाते कोरल कारलू जड़े हैं पाए उन्हें रकबा है पिया ये रकबा जिता एंड थी ना पाए दरिया उन्हें नाल आया पाए फजल ते मंजूर मैं नहीं जानता उन्हें को जड़ा है ना उन्हें को वला वला हम्बली रिक्वेस्ट की गई है कि अल्लाह वास्ते दो चा अगली आवाम का तहफ़ुज़ किया वजे इतनी में बन बदून सांझे बने थे लेकिन चाचा हाजी करीम बश कर लो ये रकबा अगू तो सारा उन्हें दा पिया उडो जरा बन दा पाए वो सारा हूँ उन्हें दी जमीन चाहना पाए उन्हें दी मेहरबानी उन्हें कि मेरे रकबे दे बदो इवें आए इडो भी जरा बन गया पाए इडो पहले गुरमाने नहीं वजन दिता अल्लाह ताला उन्हें को सलामत रखे इडो चाचा हाजी करीम बश कर लो उन्हें रकबा दिते अगो मलिक अफजल कारलू का रकबा है उतो अगू ते बन पक्की तरह जा पाए ये सारा इलाका जरा है ना महफूज सी गया ई वजह तो इंशाल्लाह मजीद महफूज थी वैसी अगू जरा बन बधीना पाए ये हंजराई तो आंदा पाए बन जरा बदा आने अगो सारा गरीबें दे रकबे दे चो आए पिया जेले अगो अमीरें दे रकबे दे विच आए ये दिठे वे ये उमले इतना रकबा कोई वाट होया ही का नहीं बन जले बधीना वधाई फसल तैयार है माशाल्लाह मतलब उन्हें एडी वडी रुकावट पैदा की है उन्हें क्या न बधण देसूं हुण पिछो दरिया दी ताडे प्रेशर है पानी दा सैलाब दा खतरा थी गए जहरी गाले बदने पिछे चाचे हाजी करीम बशकारलू जरा ना उन्हें इजाजत दी उन्हें कि मेरी जमीन दे विच बदो वो नहीं बधाने दे सांझे बने ते नहीं बधाने ने तुसां सारा रकबा भी मैदा खराब करो इडो जरा पटींदे मैदा पटो रकबा कोई मसला क्या नहीं मेरे रकबे दे विच बन बदो उन्हें दी मेहरबानी अगो ते तहफ़ुज़ किते उन्हें कि कोई मसला क्या नहीं बदो ये ही वे साढ़े ई आवाम दा हाल बाकी जरा है ना अगू ते मजीद जी अपडेट हो सी तो अगू देंदे रहे वेसूँ तो जरा है ना वीडियो को शेयर करे सो इतों का जरा एरिया है पिया मैं वाला आखिर ते दसई वजा ये जरा एरिया है पिया तहसील और ज़िला लिया बेट वसावा कारलू वाला ये जरा रकबा है पिया पहाड़पुर के मगरब वाली साइड ते दरिया दी कंधी ते मंजूर कोरल कारलू ते बिया फजल कोरलो ने उन्हें को मैं ये आखना चाहना अगर आ वजे दरिया तो तुसा चंगे जवान ही वे तो अपनी ज़मीन को बचा दिखाए ठीक है अगर दरिया वजे जिमें पिछो ज़मीने को चाहदा आंदे ये ना नमाजा कम आन ना हज कम आन ना ज़काता ना मथे गसई कशे कम नहीं आती अगर खुदा दी मखलूक ते तरस न करे सो तो सारिया चीज़ां फजूल हैं पहले इंसान है पहले हकूकुल इबाद है ऊँ तो बाद खुदा है तो खुदा दा रसूल है ठीक है अगर इतना दरिया आ गया अल्लाह न करे ना आवे तो रकबे बच वजन अल्लाह करे ऐसा नहीं आते कहीं दे भावे कहीं छुट्टी है भावे कहीं मुरब्बे ने अपने वास्ते हैं अगर इतना दरिया आ गया अगर खिजर हयात इतना देरा लाया चाह तो तुसा चंगे जवान ही वे को पीछे हटा दिखाए भावे तोरे जो करो जे जरी जायदाद भी है पई खुदा दा खौफ करो कि कोई ने सीधा बन्ना दे वो तो चंगी गाल है साइकिल पिछो साइकिल ने तादाद ते क्या जो हजारों दी तादाद अद्धा कारलू वाला ढाए चुके बनने वाला बनाए मलिक जी हां डितू थी गया अब्दुल रऊफ मलिक शफी अला जी हां बनने वाला बनाया 23 किलो रकबा उंदा ढाए नहीं गया मुरब्बे दे मुरब्बे पिछो खाए मुको मुक्ति को दीन बनाई चाव गया तीजी चौथी जात गया खड़े मत तुसा आखो जो असा इन्हें नमाज नाले को पिछते हटावे सो अगर मखलूक खुदा ते तरस न करे सो तो खुदा तोरे तरस नहीं करना मेरी गाल याद रखा है अगर तुसा जमीन ते खुदा दी मखलूक न तरस करे सो तो खुदा तोरे ते अर्श दे तो तरस खासी खुदा दा खौफ करो
ये मर वञणे साढ़े 6 फुट ज़मीन ही उहा जे नसीब थी पोए तां मेरे नसीब थी पोवे तुआडे भी हर मुसलमान दे दुआ करने आए कोई पत्ते इथाई सट के वही जायदाद लोग सट के गए इथाई मखलूक सट के गई है क़यामत तक वो केड़ा बादशाह हा आप गुलाहे वहाँ के मेरे हाथ बारो कर छटाए ताकि मखलूक को पता लगे कि मैं पूरी कायनात दे उत्ते बादशाही की है लेकिन मेरे हाथ खाली वेने पैन अरमान की गाल है जो एक टप्पे चाउण वास्ते भी तुस आगो आड़ आ गए जेड़ा बन बद्धा पिया उनको खिंडावन मर्जी है तुम्हारी बिया कुछ नहीं से आख सकते या अपील कर सकते अस जेड़ी की से